नमस्कार मित्रों, एल्थ टिप्स गुजराची चैनल मा फरी अकवार आपनों स्वागत करूँ सुू। मित्रों लोह टत्व, शरीर मा लोह टत्वनी उनक सरजाई, त्यारा शरीर मा जे समश्याओ था इसे आज समश्याओ थी बचवा माटे, अने शरीर मा हिमोगलोबीन वधारवा माटे, इतले के देशी भाशा मा एम केवाई से के शरीर मा लोई घटे से, लोई घटतु हो एने, तो एना घरे थी आ समस्याना दूर करवा माटे आयूर्वेदनों एक प्रयोग से प्रयोग ध्यांती समझीले जो एक प्याला कैदव के इमोगलोबीन शरीर मा खटे एकले शरीर फिक्कू पड़वा लागे नक से ये रंग से फिक्को थाई जाई शरीर फिक्को थाई जाई जीबनों रंग से फिक्को पड़वा लागे वारमवार थाक लागे स्वास चड़वा लागे हाप चड़ए नैनी मोटी गणी बदी समझीले हो थाई से एमोगलोबीन वधर्वा माटे नो जे देशी प्रयोग से के जे हमें जे रूतु आईवी रही से शीयालों तो शीयाला मा खुबज उपियोगी साबित थाई से जे लोकों ने एमोगलोबीन ने लगती कोई टेबलेट लेवी पड़ती होई अथवा कोई बीजी अन्य सप्लिमेंट्स लेवी पड़ती होई तो आई सप्लिमेंट्स से एनी अवेजी मा मित्रों देशी प्रयोग के जे खौराक मा एनो प्योग करवा थे हिमोगलोबीन शरीर मा जड़ब थी वदेशे प्रयोग ध्यान थी समझीलो एक कप जेटलू पाणी लेवानुसे सामाण्यत आपमान वालू ठंडू पाणी बिलकुल लेवू नए पाणी से बनी शक्ये तो हुँठालू शेज होई तो चाले अन्य था सामाण्यत आपमान वालू करे पाणी होई ना एक कप पाणी नी अंदर बेचमची आमलानो रस लेवानुसे शियालो आमें चालू थाई से आने आमला एत्यार मार्केट मा आय भी पन गई आसे ताजू आमलो शरीर माटे सव थी वधर बेनी फीट आपया से बे चमची आमलानो रस लेवानुसे या पाणी नी अंदर मिक्स करवानुसे एक चमची मध लेवानुसे देशी मध और येक चमची लिंबू नो रस लेवानुसे बद्धूश जे ਸे एक कप प्रवाहीमा । मिकक्स करी देवान। बराबर हला भी लेवान। अगिभाही नगा ने प्रवाही शेवन करवान। मैं पी ज़वान। मैं खारे पी दिवस ख़ण। डिवसमा एक अज़क्र सवर बड़ हैं धो subscribe-t stun, प्रयोक्ति प्रयोक्ति अपने प्रयोक्ति अपने पाचन शक्ति मुझब खावीज ओई वतारे खजूर खावाए थी खणा लोकोनी पाचन शक्ति नबली होई तो बीजी पन समिश्या थाए से पेटनी समिश्या अथवा एनी जग्याए मगफली जे शेकेली मगफली अने गौलवोई से स्वार्ना नास्तामा आबय वस्तुनुश्य अवन करवामा आवे अने साथे दूद पीवानुश्य एक मूठी मगफली ना दाना शेकेली काची नै शेकेली मगफली अने एक गांग्डो देशी गोल बन्य वस्तु दिमे तिमें चायविने खावाने उपर एक कप जेटलू हुपालू दूद पीवानुश्य आना थी पन हीमोगलोबीन से खुब मताजी